थिंक अगेन डूड, कितनी गर्मी है यहाँ। खोसला के यहाँ एसी है, टीवी है, डीवीडी है, इंटरनेट है, विस्की है, काजू है, और सबसे बड़ी बात वहाँ पे इरिटेटिंग नट नहीं है। अबे क्या बोला मैं तू? चिंपो, ए लिसन टोटो, तू भी तो हम लोग में से एक है, तू भी तो जंगली है। क्या तू इस लड़ाई में हमारा साथ नहीं देगा डार्लिंग? टेक अ चिल पिल डूड, ये जंगल तुम्हारा घर है, मेरा नहीं। I checked out of this place a long time ago, man. अरे काहे इतनी फुटेज दे रहे हो तो को? हम तो कहते हैं कि हमारा रास्ता अभी भी खुला है, हमारी वानर सेना एकदम तैयार है। हम तो कहते हैं कि हल्ला। बोल। तू बोल। तू बोलना। अरे तू बोलना। मोटा कौन? मैं। ठीक है तो मैं बोल लेता हूँ, हल्ला बोल। Ooh, Bajrangi, that's impressive, man.